दिमाग को ताकतवर बनाने की मोटिवेशनल 6 टिप्स। नंबर 1, खुद को कमजोर न समझे। नंबर 2, शेर के जैसा एटीट्यूड रखे। नंबर 3, बुरी से बुरी परिस्थिति के लिए भी तैयार रहे। नंबर 4, अपने अंदर के डर को दूर करे। नंबर 5, लगातार कुछ नया सीखते रहे और खुद को सफलता की ओर ले जाएं। नंबर 6, बीती बातों को भूल जाए और आगे के बारे में सोचे। आप भारत से हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपको अपने भारत देश से प्यार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स।